आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप किसी के साथ कॉल पर हो और सामने से हमें ये सुनाई देता है कि सुनाई नहीं दे रहा भाई। है सुनाई नहीं दे रहा है। क्या हो गया? हेलो। ये चीज होती है, राइट? लेकिन क्या आपको पता है कि इस चीज को हम इजीली अवॉइड कर सकते हैं सिंपली एक सेटिंग चेंज करके। ज्यादा कुछ नहीं करना है। जब भी आप किसी कॉल पर हो, आपको बस कंट्रोल सेंटर ओपन करना है, फोन वाला ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए और ऑडियो सेटिंग अगर स्टैंडर्ड पे है तो बस उसे वॉइस आइसोलेशन पे सेट कर दीजिए। अब ये जो स्टैंडर्ड और वॉइस आइसोलेशन का डिफरेंस समझने के लिए नेक्स्ट ऑडियो क्लिप प्रॉपर्ली सुनिए। सेटिंग को अगर आपने स्टैंडर्ड पे रखा है और बैकग्राउंड में शोर शराबा होगा तो ऑडियो आपको कुछ इस तरीके से सुनाई देगा। लेकिन जैसे ही आप सेटिंग को वॉइस आइसोलेशन पे रखते हो तो बैकग्राउंड में नॉइज अभी भी है, लेकिन उसे कैंसल आउट करके मेरे वॉइस को ये कितना फोकस में रख रहा है, ये बेसिक डिफरेंस आपको पता चल गया होगा, है ना? एकदम इजी सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट टाइम से अगर कोई आपसे कहता है कि आवाज बराबर नहीं आ रही है तो भाई सेटिंग को वॉइस आइसोलेशन पे सेट कर दो एंड प्रॉब्लम सॉल्व।